अस्सलाम वालेकुम, असद खान आर मरियम नेशन डीलर। आज का रिव्यू है 223 राइफल पिसास तुर्की की ओरिजिनल। आपको दिखाते हैं कि क्या परफॉर्मेंस है इसकी और किस तरीके की राइफल है ये। और ये लेटेस्ट 2026 मॉडल है, लेटेस्ट मॉडल सही है। और 223 है 223 सही है। 25 के एंड में आएगी तो 26 ही खिलाएगी। समझदार हैं आप लोग माशाल्लाह से। और इसकी परफॉर्मेंस में दिखाता हूँ आपको माशाल्लाह से बेहतरीन परफॉर्मेंस है। 2 मैग है, ये कर्व्ड है, ये इसका कैटलॉग है, ये इसका कीचेन है और देख सकते हैं माशाल्लाह से। बाकी आपको फायर करके इसको दिखाएंगे अगली वीडियो में इंशाल्लाह से। बाकी आप देख सकते हैं। और रही बात, और ये कमांडो कलर में है, ये देख सकते हैं आप कलर, कमांडो कलर है, देख सकते हैं आप। ZPT 223